सेक्युलर अलायन्स ऑफ इंडिया साई पक्षाच्या वतीने दावते इफ्तार पार्टीचे आयोजन करण्यात आलं मुस्लिम धर्मियांचा पवित्र रमजान महिना सुरू असून उपवास सोडण्यासाठी नुकतेच हीरा मॅरेज हॉल उल्हासनगर दोन येथे रोजा इफ्तारीचे आयोजन करण्यात आलं होतं रोजा इफ्तार पार्टी मोठ्या उत्साहात पार पडली सामाजिक राखण्यात इफ्तार पार्टीची मोठी मदत होत असल्याचं साई पक्षाच्या विद्यमाने करण्यात आलं होतं हिरा मॅरेज हॉल येथे शुक्रवारी सायंकाळी सात वाजता इफ्तार पार्टी झाली यावेळी हो या कार्यक्रमास शुभेच्छा देताना ते म्हणाले की सामाजिक सलोखा आणि एकात्मतेसाठी सर्व समाजातील लोक एकत्र येणं आवश्यक आहे सर्व धर्मांमध्ये समानतेची जाणीव निर्माण करून आपापसातील बंधुभाव वाढवण्यासाठी प्रयत्न करणं गरजेचं आहे यासाठी विशेष कार्यक्रमांचं आयोजन होणं सुद्धा महत्वाचं आहे दोन समाज एकत्र आल्यानं मतभेद दूर होऊन बंधुभावना वाढीस लागण्यास मदत होणार आहे अशा सणांमुळे हिंदू मुस्लिम बांधव मनापासून एकत्र येतात सामाजिक सलोखा राखण्यात इफ्तार पार्टीची मोठी मदत होत असून त्यामुळे विचारांची देवाणघेवाण होते आपण सर्व एक आहोत ही भावना वृद्धिंगत होण्यासाठी रोजा इफ्तार पार्टी महत्त्वाची आहे मान्य नगर सेवक समाज सेवक कार्यकर्ते अनेक राजकीय पक्षांसे नेते यांच्यासह अनेक मान्यवर व्यक्ति व मुस्लिम समाज के बांधव मोटा संख्य ने उपस्थित होते हर पार्टी में सबसे पहले आपके माध्यम से हमारे जितने भी उल्लासनगर पूरे महाराष्ट्र पूरे भारतवर्ष में मुस्लिम भाई हैं, उनका पाक महीना चल रहा है रमजान का महीना चल रहा है रमजान के महीने में जो कहते हैं कि इबादत करोगे तो उसका फल लाखों गुना ज़्यादा आपको मिलेगा तो ये रमज़ान का इतना पाक महीना है कि हर मेरा मुस्लिम भाई जो है खुदा की इबादत में लगा रहता है जन सेवा में लगा रहता है गरीब मजलूम की सेवा में लगा रहता है ये सब सवाब के काम करते हैं तो ये पाक महीना है इस पाक महीने में पाक दिल से जितनी सेवा करोगे अल्लाह खुदा आपको उससे ज़्यादा हज़ार लाख गुना ज़्यादा देता है तो मैं आपके माध्यम से सब मुस्लिम भाइयों को जिन्होंने रोज़ा रखा है नहीं रखा है किसी कारण की वजह से मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ और अल्लाह ताला से ये गुजारिश ये प्रार्थना करता हूँ कि हमारे पूरा जो मुस्लिम समुदाय है भारतवर्ष में क्या पूरे दुनिया में सबको खुश रखे सबको अच्छा स्वास्थ्य दे और भारतवर्ष में खास करके हम जो हैं हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबका भाईचारा बना रहे और सब मिलजुल के हिंदू हो मुस्लिम हो ईसाई हो सिख हो सबके जो भी फंक्शन हैं सबके जो भी त्यौहार हैं मिल बाट के हम मनाते रहें और भाईचारा हमारा सदैव काम रहे कायम रहे और इस भाईचारे के कायम होने से हमारे जो आने वाली पीढ़ी है उसको भी ये शिक्षा मिलेगी कि पहले हमारे लोग हम तो रहे न रहें कितने साल रहते खुदा को मालूम लेकिन ये एक संदेशा हमेशा हमारे समाज में हमारे लोगों में आगे जाता रहेगा और ये प्रथा चालू रहेगी कि हम सब मिल हर त्यौहार मनाएं मैं एक बार फिर सब भाइयों को मुस्लिम भाइयों को बधाई देता हूं इस रमज़ान महीने की और ईद की आने वाली ईद की सबको मैं बधाई देता हूं अल्लाह ताला सबको खुश रखे और सेहतमंद रखे धन्यवाद